लोग कहते हैं कि दुनिया में दो तरीके के लोग होते हैं, एक जो आपकी तारीफ करते हैं और दूसरे जो आपकी बुराई करते हैं। बट दैट इज़ नॉट रियलिटी, क्योंकि तीन तरीके के लोग होते हैं। तीसरे वो लोग होते हैं जो आपकी तारीफ और बुराई दोनों करते हैं, क्योंकि जब अभी आप उनसे कोई भी डिसीजन लेने जाओगे ना अपने बारे में, तो 1v1 आपको इतना जेन्युइन रीज़न देंगे, जेन्युइन आंसर देंगे कि आपको लगेगा हाँ क्या इनर फीलिंग, कितना मेरा दोस्त है ये। बट व्हेन यू आर इन क्राउड, जब सब लोग सामने होगा, आपका कोई रिलेशन होगा, आपका कोई फ्रेंड होगा, जब वो रिएक्शन उस समय वो देते हैं, आपकी मौज लेते हैं, मौज मौज में आपकी बातों की ऐसी बेइज्जती करते हैं, वो होती रियलिटी। और पता है इन लोगों का होना भी जरूरी है। इससे पता क्या पता चलता है? इससे ये पता चलता है कि आपको कौन कौन नोटिस कर रहा है। तो यही तो मैं चाहता हूँ कि सब नोटिस कर।